मेरा नाम रवि है। मैं आज आपके सामने एक रागनी प्रस्तुत करना चाहता हूँ। हे मानव शुभ कर्म करया कर, कर्म करे का फल मिल जा, आज नहीं तो कल मिल जा। हे मानव शुभ कर्म करया कर, कर्म करे का फल मिल जा, आज नहीं तो कल मिल जा। साधु संत महात्मा योगी राजी अनुराग के माँ, राजी अनुराग के माँ। किसे न धन माल चाहिए, कोई राजी सर्व त्याग के माँ, राजी सर्व त्याग के माँ। जो वस्तु तेरे भाग्य मारे, जो वस्तु तेरे भाग्य मावा, आगे धरी अटल मिल जा, कर्म करे का फल मिल जा। कर्म करा रविदास भगत ने, गंगा की मिलगी सीधी, गंगा की मिलगी सीधी। कर्म करा था वाल्मीक ने, कार छोड़ बदली नीति, कार छोड़ बदली नीति। कर्म से राज कर्म से गद्दी, कर्म से राज कर्म से गद्दी। कर्म हाथी के सबल मिल जा, कर्म करे का फल मिल जा। कर्म से मात पिता मिलते और कर्मों से संतान मिले, कर्मों से संतान मिले। कर्म से गुरु कर्म से चेला, कर्म से पूर्ण ज्ञान मिले, कर्म से पूर्ण ज्ञान मिले। के लक्ष्मी चंद भगवान मिलेगा, लक्ष्मी चंद भगवान मिलेगा। दूध नीर में जल मिल जा, कर्म करे का फल मिल जा। हे मानव शुभ कर्म करया कर, कर्म करे का फल मिल जा, आज नहीं तो कल मिल जा। धन्यवाद।